हे गाइस, मेरा पे नवीन आप देख रहे हैं नपिन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Realme 13 Pro 5G एंड 13 Pro प्लस 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू सॉल्व साउंड प्रॉब्लम्स। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, जैसे कि गाइस आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाइएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है गाइस, यहाँ से आप पहले तो चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। तो आप यहाँ पे साउंड मोड के ऑप्शन पे जाके, अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे होगा तो यहाँ से आप परमानेंटली रिंगिंग वाला ऑप्शन को सेलेक्ट कर दीजिएगा। एंड उसके बाद यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशंस वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा, फुल बढ़ा दीजिएगा। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में रिंगटोन्स टोन सेट है या नहीं, या फिर नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। तो इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।